हेलो। क्या आपके परिवार में या आपके दोस्तों में या आपने कभी ट्रेन ट्रैवल किया उस समय किसी व्यक्ति को आपने बहुत ज़्यादा खर्राटे करते हुए देखा है, खर्राटे मारते हुए देखा है? सोते समय बड़ी ज़ोर ज़ोर से आवाज़ आती है, कई बार कभी सांस रुक जाती है, उठ उठ के बैठ जाते हैं, चौंक के उठ जाते हैं, फिर सो जाते हैं। आपका आपके स्पाउस, आपकी वाइफ या आपके हस्बैंड या बड़े छोटे घर में ऐसा यदि है तो यह एक बहुत गंभीर बीमारी का इंडिकेटर भी हो सकता है। ऐसे तो खर्राटे नॉर्मल व्यक्ति भी मारता है, दुबले-पतले और किसी भी एज में खर्राटे स्नोरिंग की जा होती है, जिसका कोई कंट्रोल नहीं रहता उस व्यक्ति परंतु परंतु जब ये व्यक्ति ओबीज़ होता है, यदि व्यक्ति के साथ में साँस रुकती है, उसकी रोज़मर्रा की एक्टिविटी में वो सुस्त हो जाता है, ऐसे देखते हैं कि वो उतना अलर्ट नहीं है, उसकी हेल्थ गिर रही है, चल फिर नहीं पाते हैं, तब ये बहुत गंभीर हो सकता है। और इसमें इस रोग को कहते हैं स्लीप एपनिया या ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, ओएसए। तो ये बीमारी होती है जब व्यक्ति बहुत ज़्यादा ठीक मोटा हो जाता है। आजकल के लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा बदल रही है, वर्क फ्रॉम होम हो रहा है, बैठ बैठ के फिजिकल एक्टिविटी कम हो गई है, जंक फूड ज़्यादा खाने में आता है और साथ साथ घर में ही फूड की डिलीवरी हो जाती है। तो हम लोग देख रहे हैं कि वेट बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और अभी हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी कुछ महीने पहले ही कहा था कि वेट कम करना एक बहुत बड़ा टास्क रहेगा और उन्होंने लो ऑयल का उन्होंने रिकमेंड किया था। तो ये इम्पोर्टेंट बीमारी है और ख़तरनाक बीमारी है। इस बीमारी में जब सो जाते हैं तो हमारे जो उस व्यक्ति के जो ब्रीदिंग का पैसेज है, नोज़ से या माउथ से सांस लेते हैं और पीछे थ्रोट में वही कॉमन ट्रैक्ट हो जाता है और फिर विंड पाइप में बन के लंग्स में जाता है। तो ये जो पैसेज है जो हमारे नोज़ से जाता है थ्रोट के जो पीछे के हिस्से में, थ्रोट के अंदर, ऐसे ही माउथ से, तो यहाँ पर दिस इज़ द एरिया जहाँ पे क्राउडिंग की संभावना होती है। नॉर्मल व्यक्ति को, जो व्यक्ति जिसका वेट नॉर्मल है, उसमें इतना एडिक्वेट स्पेस रहता है कि सोते समय भी ब्रीदिंग आराम से चलती रहती है। परंतु यदि वेट जब बढ़ने लगता है तो फैट हमारे माउथ में भी जमा होता है, साथ में बक्कल मेम्ब्रेन थिक हो जाती है। ये पैसेज और ये जो नेक का एरिया जहाँ पे एयर का मूवमेंट होता है, वो एरिया नैरो होता चला जाता है, वेट बढ़ता जाता है और टंग बड़ी हो जाती है और सोते समय टंग फॉल हो जाता है, जो कि और टंग पीछे जाके उस पूरे पैसेज को ब्लॉक कर देती है। तो रिजल्ट ये होता है कि व्हाइल स्लीपिंग उस व्यक्ति को ब्रीदिंग में डिफिकल्टी होने लगती है, सांस रुकने लगती है और कई बार जब सांस बिल्कुल रुक जाती है, नेगेटिव प्रेशर जनरेट होता है तो सांस ब्लॉक हो जाती है, तो वो व्यक्ति सांस ही नहीं लेता है। 10, 20, 30, 40 सेकंड भी सांस नहीं आती, कई बार तो 1-1 मिनट से ज़्यादा सांस नहीं आती है, क्योंकि वो सोती गहरी नींद में होने से ये रास्ता ब्लॉक हो जाता है। तो ऐसे में हार्ट बीट, जब ऑक्सीजन नहीं मिलती तो हार्ट बीट कम होने लगती है। ऐसे में उस व्यक्ति की पल्स कम होने लगती है और ऑक्सीजन लेवल गिरने लगता है। ऑक्सीजन गिरता-गिरता साथ में, तो ऐसे में सडन डेथ होती है, बहुत बड़ी संभावना है। कई बार आप सुनते हैं कि व्यक्ति सोते-सोते ही रात में ही पास्ड अवे, तो उसमें एक डिफरेंशियल ये भी आता है। तो इसमें कोई भी व्यक्ति जो ओबीज़ है, जिसका वेट ज़्यादा हो रहा है या जो खर्राटे ले रहा है, जो या उसके मुख्य सिम्पटम्स होते हैं डे टाइम स्लीपीनेस, लैक ऑफ कंसंट्रेशन, फोकस नहीं कर पाना। वो व्यक्ति गाड़ी चलाते-चलाते भी दिन में इतनी ज़्यादा नींद आती है कि बात करते-करते सो जाते हैं, खाना खाते-खाते सो जाते हैं, इवन गाड़ी चलाते-चलाते वो सो जाते हैं। तो उसका उस समय डेथ एक्सीडेंट्स होते हैं। तो इसलिए ये सीरियस बीमारी है। उनका बिहेवियर चेंज हो जाता है, परफॉर्मेंस गिर जाती है, ऑफिस में काम नहीं कर पाते, इसलिए इसको देखना पड़ता है। परंतु जनरली ये इंडिकेशन मिलता है उनके स्पाउस से। सोते समय उनका स्पाउस उनको वो देखते हैं कि इनकी तो ब्रीदिंग में प्रॉब्लम, मेल्स और फीमेल्स दोनों में प्रॉब्लम होती है। जहाँ वेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो मैकेनिज्म सबका काम एक जैसा करता है। ऐसी स्थिति में इनको, इसमें जब जिसको भी कभी ऐसी सिम्पटम होते हैं, इसमें एक टेस्ट जांच की जाती है, जो डायग्नोस्टिक जो इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस है वो है स्लीप स्टडी। ओवरनाइट स्लीप स्टडी की जाती है। उस व्यक्ति को उस स्टडी के दौरान ही उसको नॉर्मल कॉट में सोना, नॉर्मल बिस्तर में सोना होता है, ऑक्सीजन नहीं लगा सकते और नॉर्मल उसको फूड लेना चाहिए। ओके, अब इसमें जांच करते समय कई सारे मॉनिटर्स, पैरामीटर्स को मॉनिटर करते हैं। पल्स ऑक्सीमीटर फिंगर में लगाते हैं, इससे पल्स रेट मालूम चल जाती है और ऑक्सीजन लेवल पता चलता रहता है पूरे समय। एक प्रॉन्ग लगाते हैं नॉस्ट्रिल्स में, जिससे उस ब्रेथ का पता चलता है, ब्रेथ बाय ब्रेथ एनालिसिस होता है। हर बार सांस लेंगे, सेंसर से पता चल जाएगा सांस है, और ये पता चलता है कि सांस का एयर का फ्लो कितना है, कितनी देर तक है। यदि एयर का फ्लो रुका तो कितनी देर तक रुका, पूरी तरह रुका या पार्शियली रुका, उतना भी पता चलता है। तो ये बहुत सेंसिटिव मशीन होती है। साथ में मल्टीपल इसमें इलेक्ट्रोड भी लगाए जाते हैं, जो ब्रेन की एक्टिविटी को भी रिकॉर्ड करते हैं। एक तो मिनी स्लीप स्टडी होती है, जिसमें सिलेक्टेड पैरामीटर यूज़ करते हैं
और ये आसानी से कर ली जाती है। तो इस स्टडी में रात में सो के ओवरनाइट मॉनिटरिंग होती है और जब सुबह जाते हैं तो उठ के आप जा सकते हो। तो 8 घंटे की स्टडी एटिक्यूएट होती है। एंड जब इसके रिजल्ट निकल के आते हैं तो इसमें हम देखते हैं कि आपकी ओवरनाइट ब्रेथ बाय ब्रेथ का एनालिसिस देता है। यदि व्यक्ति ने 8 घंटे सोया तो 3000 हो गई, 8,000 सांस ब्रेथ हो गई। एंड उसमें देखा जाता है कि कितनी बार सांस रुकी थी। यदि 10 सेकंड से ज़्यादा व्यक्ति ने सांस नहीं ली तो उसको एपनिया बोलते हैं। तो और यदि उसका फ्लो पूरी तरह रुक गया तो बिल्कुल एपनिया कैटेगरी में आता है। और यदि फ्लो 50% से भी कम रहा तो हाइपो एपनिया कहलाता है। तो ऐसे करके वो स्टडी पूरी रात भर की स्टडी के अंदर पता चल जाता है कि कितनी बार सांस रुकी, कितनी सीवियरिटी से सांस रुकी, और उसके साथ साथ जब सांस रुकी तो पल्स कितनी कम हुई और उसके साथ साथ ऑक्सीजन का लेवल कितना गिरा। तो सबका एनालिसिस करने के बाद पता चलता है कि बीमारी है या नहीं है, कितनी सीवियर है। तो इसमें जो नॉर्मल क्राइटेरिया होता है कि एक कोई भी व्यक्ति जब सोता है तो एक घंटे में 5 या उससे 5 और लेस देन 5 टाइम्स उसकी सांस रुकती है 10 सेकंड से ज़्यादा, बट दैट्स ऑल। यदि व्यक्ति की बार बार सांस रुकती है 5 से 15 टाइम्स, यदि स्टडी में आता है कि 50 की ब्रेथ या तो 10 सेकंड तक बिल्कुल नहीं आई या उसकी 10 सेकंड तक उसका फ्लो 50% से कम रहा, तो इसको कहते हैं हाइपोएपनिया। यदि ब्रेथ बिल्कुल नहीं आई तो कहते हैं एपनिया। तो ये एपनिया और हाइपोएपनिया के स्कोर को कैलकुलेट किया जाता है। यदि 5 से 15 तक है तो माइल्ड डिजीज़ है, 15 से 30 टाइम्स हो रहा है तो सीवियर मॉडरेट डिजीज़ है, और 50 से 30 और 30 टाइम से ज़्यादा पर नाइट यदि ऐसा हो रहा है, पर आवर ऐसा हो रहा है, तो ये सीवियर एपनिया की सीवियर ओएसए की कैटेगरी में आता है। तो ऐसे में एक बार डायग्नोसिस बन जाता है और ये भी देखा जाता है कि ऑक्सीजन लेवल कितना गिरा है। यदि कई बार ऑक्सीजन लेवल गिर के 50, 40, 44, 30 तक भी जा सकता है। पल्स रेट ड्रॉप हो जाती है, जो नॉर्मल 70 to 90 रहती है, कई बार गिरते गिरते 45, 30, 35 तक आ जाती है। तो एक्सट्रीम लेवल ऑफ सीवियरिटी जब होती है, बिल्कुल 30 के नीचे पल्स आती है या ऑक्सीजन सैचुरेशन 40 से 30 के नीचे होता है, तो उस समय सडन डेथ होने की तैयारी की बहुत ज़्यादा संभावना बढ़ जाती है। हार्ट उस समय जस्ट स्टॉप वर्किंग। कुछ कंडीशन में ये बढ़ जाता है। यदि कोई व्यक्ति रात में रेगुलर बेसिस पे अल्कोहल ले रहा है या कुछ नींद की दवाइयाँ ले रहे हैं या खांसी सिरप ले रहे हैं जो कि सीडेट करती हैं, ऐसे केस में ये बीमारी और ज़्यादा सीवियर हो जाती है, क्योंकि उस समय उनको उठने का स्टिमुलस नहीं मिलता है। तो यदि नींद की दवाई ली हुई है, यदि अल्कोहल लिया हुआ है, तो ये वाला रिफ्लेक्स वीक हो जाता है और जब तक वो स्टिमुलस मिलता है तब तक कई बार हार्ट बीट इतनी गिर जाती है कि रिवाइव ही नहीं होते हैं। तो इसका मतलब है कि दिस इज ऐसे सिचुएशन में ये बीमारी और गंभीर हो जाती है। तो जब एक बार डायग्नोज किया कि उस व्यक्ति को स्लीप एपनिया है, उस केस में उसका मतलब है कि ट्रीटमेंट की त्वरित ज़रूरत है। पर सबसे इम्पॉर्टेंट, सबसे इफेक्टिव ट्रीटमेंट रहता है, यूज़ करते हैं बाईपैप सपोर्ट को करते हैं, जिससे वेट कम करें सबसे पहले आवश्यक है। अपनी लाइफस्टाइल सुधारें, बहुत आवश्यक है। अपना थर्डली आप अपना एल्कोहल को नो टू एल्कोहल, नो टू सीडेटिव, नो टू स्लीपिंग पिल्स या कुछ ऐसी खांसी की दवा भी नहीं लेते हैं। तो ऐसा करने से ये इसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है। और उसके अलावा कुछ तरह की सर्जरीज हैं जो कि उस पैसेज को ओपन करती हैं। बाईपैप सबसे इम्पोर्टेंट होता है, जो ऑटो सीपैप बोलते हैं, ओवरनाइट यूज़ किया जाता है। सोते समय आप इसको लगाएंगे और मशीन को लगाने से उसके कंटिन्यूस फ्लो जाने से फ्लूइड वाला पैसेज खुला रहता है और उसमें ब्लॉक नहीं होता है।